तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, यदि आपके स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है या फिर आपकी कॉल आती है तो आपकी आवाज़ नहीं आती है, या फिर मान लो ये प्रॉब्लम आ रही है, जैसे आप किसी से बात करते हैं, अगर स्पीकर फ़ोन नहीं है मतलब साधारण आप जैसे कल लगा के मतलब बात करते हैं मतलब कान में लगा के, तो कम आवाज़ आती है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूँ, जैसे आप कान में लगा के जैसे अगर बात करते हो, आवाज़ नहीं आ रही, तब के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पर जो स्पीकर होता है उस पर ब्रश, जो आप जैसे टूथ मतलब आप ब्रश करते हो, तो वो वाला आपको लेना और यहाँ पर जो उसकी जाली होती है उससे इसको साफ कर देना, ठीक है। एक तो ये ट्रिक होगी। दोस्तों दूसरी बात है, यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब का एक ऑप्शन है जो कि यहाँ पर ये लगा हुआ है। इसका मतलब होता है यदि कॉल भी आए या मैसेज भी आए तो आपको पता नहीं चलेगा। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि जैसे मेरी कॉल आती है बजता क्यों नहीं फ़ोन है, मेरा फ़ोन तो साइलेंट पर भी नहीं है। तो दोस्तों ये डू नॉट डिस्टर्ब ऑप्शन को आपको बंद कर देना है। ये इसलिए होता है कि आप कहीं पर जैसे जा रहे हैं या फिर बिजी हैं तो आप डू नॉट डिस्टर्ब ऑप्शन का यूज करते हैं कि फ़ोन मेरा बजे नहीं, मैसेज ना करे, जिससे मैं परेशान ना हूँ। ये मतलब ये मुझे ये डू नॉट डिस्टर्ब का मतलब ये क्या हुआ कि मतलब मुझे ये डिस्टर्ब ना करे फ़ोन, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों आपको वॉल्यूम में प्रॉब्लम आ रही होगी तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग सर्च करेंगे साउंड। तो यहाँ पर साउंड पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। देखिए नोटिफिकेशन साउंड, रियल साउंड, टेक्नोलॉजी, स्क्रीनशॉट साउंड या लॉक स्क्रीन साउंड, डिलीट साउंड, टच साउंड, जो भी आपका काम ना कर रहा हो। जैसे देखिए आपने साउंड मोड पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको क्या ऑप्शन आया, जैसे साउंड में जो मतलब मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म के लिए आपको आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको जैसे साउंड का यूज जैसे करना है, जैसे नोटिफिकेशन के लिए, तो उसके लिए यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप यहाँ से उसको चेंज कर सकते हैं। यदि आपका बज नहीं रहा अच्छे से, जो भी आप लगाना चाहें यहाँ से देखिए, जो भी आपको मोबाइल में होंगे वो यहाँ पर साउंड मैसेज के लिए वो यहाँ पर आप लगा सकते हैं इस तरीके से। देखिए जैसे मान लो मुझे ये लगाना है, ये वाला, या फिर ये वाला मेरे गेम लगा हुआ, ठीक है, तो मैं यही रखूंगा। लेकिन इसका दोस्तों आप बैक आ जाएंगे, जैसे आप इसको आपको फिर मिलेगा रियल साउंड टेक्नोलॉजी, तो इस पर क्लिक करना है। जैसे आप रियल साउंड टेक्नोलॉजी पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका स्मार्ट पर क्लिक होना चाहिए, क्योंकि फ़ोन के आजकल स्मार्टफ़ोन है, ना कि कोई वो आप मूवी वूवी हाउस में जो मतलब उस पर आप पर क्लिक हो गया हो तो उसको चेंज कर लेना, ठीक है। इसका दोस्तों आप बैक आ जाएँगे। बैक आने के दोस्तों यहाँ पर आपको दिखेगा एक स्क्रीनशॉट साउंड। आपको जैसे मान लो स्क्रीनशॉट पर जैसे अपन लेते हैं तो साउंड नहीं आता है। मैं आपको सारा कुछ बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों आप जैसे कॉल पर नहीं आ रहा वो भी बता दिया आपको, वैसे कॉल बज नहीं रहा तो बता दिया, आप जैसे बात करते हैं आवाज़ नहीं आती तब के लिए ब्रश बता दिया आपको, ब्रश से साफ कर लेना है इसको, स्पीकर को आगे वाले को आने लगेगी, ठीक है। इसका दोस्तों यहाँ पर देखिए, आप जैसे मान लो आपने लॉक स्क्रीन साउंड किया, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग साउंड यहाँ पर लॉक स्क्रीन वाला साउंड बंद कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों बैक आ जाएँगे। फिर इसके बाद देखिए आप डिलीशन साउंड, यहाँ पर जैसे मतलब डिलीट किसी चीज़ को करते हो तो यहाँ पर उस चीज़ की साउंड आती होती है, इसको यहाँ से बंद कर सकते हो, यहाँ से ऑन कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको देखिए यहाँ पर साउंड के ऑप्शन और मिल जाएँगे। देखिए यहाँ पर रिकॉर्ड माइक्रोफ़ोन साउंड, तो यहाँ पर मतलब इसको भी आप यदि बंद करना चाहें तो कर सकते हैं इस तरीके से, तो चालू करना चाहें तो इस तरीके से दोबारा से कर लें, ठीक है। और यहाँ पर जितने भी दोस्तों हैं ये आप यहाँ से बंद चालू कर सकते हो, जो भी आपकी प्रॉब्लम हो अपने अनुसार समझ लें। तो दोस्तों आज की वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को